नमस्कार दोस्तों, बिहार एसएससी ने इंटर लेवल भर्ती के रिलेटेड एक नोटिस जारी किया है, जिसके चलते बहुत से स्टूडेंट के मन में डाउट है कि टाइपिंग इंग्लिश में होंगे या हिंदी में। इस वीडियो में हम आपके सारे डाउट को क्लियर कर देंगे कि आपके टाइपिंग इंग्लिश में होंगे या हिंदी में। पहले आपको नोटिस पढ़कर सुना देते हैं कि नोटिस में क्या जानकारी दी गई है। विज्ञापन संख्या 0-60-60-114 प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 में सम्मिलित वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने आशुलिपिक टंकन योग्यता वाले पदों को अपनी प्राथमिकता विकल्प में अंकित किया है, उन्हें सूचित किया जाता है कि टंकन जांच की परीक्षा केवल मंगल फ्रंट में ली जाएगी। अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि वे टंकन जांच परीक्षा हेतु मंगल फॉन्ट में टंकन के लिए तैयार रहे। तो चलिए जानते हैं आपका टाइपिंग टेस्ट हिंदी में लिया जाएगा या इंग्लिश में। ये मंगल फॉन्ट कीबोर्ड है जिसका उपयोग हिंदी टाइपिंग के लिए किया जाता है, और ये कीर्तिदेव कीबोर्ड है, इसका भी उपयोग हिंदी टाइपिंग के लिए किया जाता है। कीर्तिदेव कीबोर्ड में टाइपिंग करते समय ऑटोमेटिक गलती हो सकती है, लेकिन मंगल फॉन्ट कीबोर्ड में टाइपिंग करते समय जब आप गलती करेंगे तभी गलती दर्शाएगी, अन्यथा गलती नहीं होगी। अगर आप गलती करेंगे तभी वहां गलती होगी, अन्यथा गलती नहीं होगी। किंतु कीर्तिदेव कीबोर्ड में कुछ गलती ऑटोमेटिकली हो जाती है, इसीलिए हिंदी टाइपिंग के लिए मंगल फॉन्ट का उपयोग किया जाएगा। आयोग को नोटिस में साफ साफ बताना चाहिए था कि हिंदी टाइपिंग के लिए मंगल फॉन्ट का उपयोग किया जाएगा, लेकिन आयोग ने सिर्फ मंगल फॉन्ट लिखकर बहुत से छात्रों के मन में डाउट पैदा कर दिया। जब आप फॉर्म फिलअप कर रहे होंगे तो आपको इंग्लिश या हिंदी ऑप्शन चूज करने के लिए दिया होगा। अगर आपने इंग्लिश चूज किया है तो आपका टाइपिंग इंग्लिश में ही लिया जाएगा। अगर हिंदी चूज किया है तो आपका टाइपिंग मंगल फॉन्ट पर हिंदी में लिया जाए। जिसने भी हिंदी टाइपिंग चूज किए हैं वे मंगल फॉन्ट का उपयोग कर टाइपिंग सीखें। मैं आशा करता हूं कि आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।